दोस्तों, इस मंदिर के पत्थरों को थपथपाने पर डमरू की आवाज आती है। ये मंदिर हिमाचल के सोलन जिले में है, जिसे जटोली शिव मंदिर के नाम से जाना जाता है। इस मंदिर को तैयार होने में करीबन 39 साल का समय लगा था। मान्यता है कि पौराणिक काल में भगवान शिव यहाँ कई दिनों तक रहे थे। यहाँ भगवान शिव का 11 फीट लंबा शिवलिंग है और मंदिर के शिखर पर 11 फीट ऊंचा सोने का कलश है, जो देखने में काफी अद्भुत है। इस मंदिर की ऊंचाई 111 फीट है और यहाँ आपको महादेव के दर्शन करने के लिए 100 सीढ़ियां चढ़नी होगी। कहा जाता है कि इस मंदिर के पत्थरों को थपथपाने पर डमरू की आवाज आती है। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।